अस्सलाम वालेकुम, स्वागत है आपका एक बार फिर से इस वाली वीडियो में। तो इस वाली वीडियो में आज फिर हम बात करने वाले हैं वीज़ा से रिलेटेड। तो आज की वीज़ा जो रहेंगी गल्फ से रिलेटेड रहेंगी, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे हम सऊदी की वीज़ा की। तो ये वीज़ा है दम्माम किंगडम ऑफ सऊदी अरबिया की, नूर एंड अलगानम कंस्ट्रक्शन कंपनी, दम्माम किंगडम ऑफ सऊदी अरबिया। तो इसमें इंटरव्यू रहेगा आपका जूम एप्लीकेशन के जरिए। प्लम्बर चाहिए इसमें 5। सैलरी रहेगी 1300 प्लस 300 सऊदी रियाल। 1300 जो है बेसिक सैलरी है, प्लस 300 जो है फूड का प्रोवाइड कराएगी कंपनी। इलेक्ट्रिशियन चाहिए इसमें 5। सैलरी रहेगी 1300 प्लस 300 सऊदी रियाल। शटरिंग कारपेंटर इसमें चाहिए 5 बंदे, सैलरी रहेगी 1300 प्लस 300। उसके बाद मैसन चाहिए 5, सैलरी वही है 1300 प्लस 300। ड्यूटी रहेगी 8 घंटा प्लस ओवर टाइम डेली मिलेगा आपको। ECNR पासपोर्ट चाहिए इसमें ओनली, और इसमें एक कंडीशन और है, इसमें चाहिए ओनली हिंदू कैंडिडेट ओनली। दूसरी वीज़ा है कतर की, लेमोजीन ड्राइवर। इसमें कतर यूएई कुवैत लाइसेंस चाहिए। अगर इस कंट्री का आपके पास लाइसेंस है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसमें सैलरी रहेगी 1900 कतरी रियाल, और इसमें जो है फ्रेशर भी अप्लाई कर सकता है, जैसे जिसके पास जो है इंडियन लाइसेंस है तो उसको मिलेंगे 1500 कतरी रियाल। 8 घंटे की ड्यूटी रहेगी, और इस वाली वीज़ा में जो है ऐसी कोई कंडीशन नहीं है कि इसमें जो है सिर्फ हिंदूज कैंडिडेट चाहिए। अब बात कर लेते हैं तीसरी वीज़ा की। ये वीज़ा है कुवैत की, इसमें चाहिए लाइट ड्राइवर। सैलरी रहेगी 130 कुवैत दिनार प्लस फूड। फ्रेशर न्यू बंदा अप्लाई कर सकता है, इंडियन लाइसेंस वाला अप्लाई कर सकता है। ड्यूटी रहेगी 12 घंटे की आपकी। एक वीज़ा और है कोल्ड स्टोरेज कंपनी सऊदी अरबिया, और इसमें चाहिए ड्राइवर, लाइट फ्रेश इंडियन ड्राइवर। लाइट ड्राइवर फ्रेश इंडियन लाइसेंस के साथ आप अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी रहेगी इसमें 1300 सऊदी रियाल। डायना हैवी ड्राइवर इंडियन लाइसेंस के साथ, सैलरी रहेगी 1600 प्लस ट्रिप, 1600 सऊदी रियाल प्लस ट्रिप।